विदेशी फोर्ड मस्टैंग को तो सब जानते हैं, लेकिन क्या तुमने हमारी स्वदेशी मस्टैंग के बारे में सुना है? कहाँ सुना होगा रे। तो ये है भारत की अपनी मसल कार हिंदुस्तान मोटर्स की कॉन्टेसा। अब क्योंकि 1987 में एम्बेसडर को 30 साल हो गए थे, तो अब HM वालों ने कॉन्टेसा निकाली। ये वॉक्सवेल विक्टर वालों की VX गाड़ी पर बेस्ड थी एंड ये आई थी 1.5 लीटर्स के बिल्कुल अथू इंजन के साथ 50 हॉर्स पावर। और फिर HM वालों ने इसका क्लासिक मॉडल निकाला, जिसमें इसूजू वालों से 1.8 लीटर्स का इंजन लिया और हेडलाइट्स भी डबल स्क्वायर कर दी एंड इसे एकदम सॉलिड मसल कार बना दिया। फिर 1990 में इसका आखिरी डीजल वेरिएंट निकाला, जिसकी बिक्री तो बहुत हुई, लेकिन फिर इंडिया में Hyundai और Honda जैसी कंपनियां आई और कम पैसों में तगड़ी गाड़ियां बेचने लगी एंड इस चीज ने कॉन्टेसा की सेल्स बिगाड़ दी। अब वैसे तो आज हिंदुस्तान मोटर्स वाले एम्बेसडर EV को लाने की बात कर रहे हैं, पर क्या पता हमें एक नई कॉन्टेसा भी देखने को मिल जाए।